दोस्तों ये लड़का डॉग के बच्चे को अपने घर से बाहर फेंक देता है। फिर ये बेचारा लड़का आता है, ये सब करने से मना करता है। ये लड़का से में आकर गेट लगा लेता है कि इसके पास डॉग को रखने के लिए घर नहीं था। ये बेचारा लड़का डॉगी के बच्चे को ये आता है। अभी ये लड़का डॉगी के बच्चे को रखने के लिए लकड़ी का घर बनाने लगता है। इसके बाद ये लड़का इस लड़के को डॉग लिए घर बनाने में भी समय लगता है, मेहनत भी लगती है। कुछ इस तरह का घर बना रहा है। इसे देखने के बाद आप लोग विश्वास नहीं करोगे, लेकिन वो देखने पहले वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। कुछ इस तरह के बच्चे के लिए घर बना देता है। आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। मुझे बहुत ही गजब का लग रहा है।